नमस्कार दोस्तों, कपूर हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज हमारे पास सार्थक रावत जी आए हैं। ये किसान परिवार से हैं और ट्रैक्टर चलाते समय इनका शोल्डर डिसलोकेटेड हो गया था। हमने इनको कायरोप्रैक्टिक असेसमेंट दिया है। आज इनका तीसरा दिन है। आइए जानते हैं हमारे ट्रीटमेंट से इनको क्या रिजल्ट मिले। आपका मेरा नाम सार्थक रावत है। मेरी उम्र 24 ईयर्स है। क्या प्रॉब्लम थी सार्थक आपको? मेरा ये लेफ्ट शोल्डर राइट साइड के मूवमेंट में दर्द करता था, बहुत दर्द करता था। तो क्या ट्रीटमेंट दिया हमने आपको? सर, आपने इसमें कायरो ट्रीटमेंट दिया है, तो इसमें पहले दिन में करीब 70% रिलीफ मिल गया था और 3 दिन के बाद इसमें पूरा रिलीफ है। अभी किसी तरह का दर्द? कोई दर्द नहीं सर। ओके, थैंक यू।